Live healthy and stay fit with Awaz 99। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आवाज 99 और आज हम बात करने जा रहे हैं हिचकी के बारे में। हिचकी लगने के कारण क्या है और हिचकी लगने पर क्या करना चाहिए। दोस्तों, भारत में आपको हिचकी के साथ जुड़े हुए कई टोटके सुनने के लिए मिल सकते हैं। जैसे कि हिचकी लगने पर उस इंसान का ध्यान डिवर्ट कर दीजिए, उस आदमी के ध्यान को बटाने के लिए उसे कोई शॉकिंग न्यूज सुना दीजिए, या फिर ऐसा भी कहा जाता है कि कोई आपको याद कर रहा है। कौन याद कर रहा है उसका नाम सोचो, अगर आपने सही नाम पकड़ लिया तो हिचकी बंद हो जाएगी। दोस्तों, इन बातों के पीछे कितनी सच्चाई है यह तो हम नहीं जानते, लेकिन हिचकी लगने का सही कारण क्या है यह हम आपको जरूर बता सकते हैं। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि जितने भी जीवित प्राणी हैं वह सभी सांस लेते हैं। हवा हमारे शरीर के अंदर जाती है और फिर बाहर आती है। हवा के अंदर जाने और बाहर आने की इस क्रिया की एक लय होती है, या यूं कह लीजिए कि सांस लेने की जो क्रिया है यह एक लय में चलती है। जब हमारे सांस की लय गड़बड़ा जाती है तो हमें हिचकी लग जाती है। दोस्तों, हमारे पेट और फेफड़ों के बीच में एक पर्दा होता है जिसे डायाफ्राम कहते हैं। हमारे सांस लेने और सांस छोड़ने के साथ यह पर्दा फैलता है और सिकुड़ता है। जब हमारे सांस की लय गड़बड़ा जाती है तो यह डायाफ्राम फड़फड़ाने लगता है, और इस फड़फड़ाने को काबू करने के लिए हवा के प्रभाव को सहज करना पड़ता है। और इसे सहज करने के लिए हम आपको कुछ उपाय बताते हैं। अगर आपको हिचकी लग जाए तो आपको ठंडा पानी पीना चाहिए। ठंडा पानी पीने से हिचकी में राहत मिलती है। दूसरा उपाय, आपको शक्कर खानी चाहिए। शक्कर खाने से हिचकी में राहत मिलती है। तीसरा उपाय, आपको कुछ सेकंड्स के लिए अपनी सांस को रोकना है। इससे आपको हिचकी में राहत मिलती है। कुचली हुई बर्फ को निगलना चाहिए, या फिर किसी थैली को फुलाना चाहिए, जैसे कि किसी गुब्बारे को फुलाना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, हम आपको एक और उपाय बता रहे हैं जो हिचकी के लिए काफी असरदार है, लेकिन यह उपाय थोड़ा मुश्किल है। दोस्तों, आपको एक पानी का गिलास लेना है और उसे ऊपर वाले किनारे को मुंह से लगाकर पानी को पीना है। नॉर्मली हम पानी पीते हैं गिलास के नीचे वाले किनारे को मुंह से लगाकर, लेकिन आपको गिलास के ऊपर वाले किनारे से पानी पीना है। गिलास को मुंह से लगाइए और पूरा झुकिए, जैसा कि आप तस्वीर में देख रहे हैं। यह तरीका हिचकी में काफी असरदार पाया गया है। अगर इन उपायों को करने के बाद भी आपको हिचकी में राहत नहीं मिलती है तो आपको किसी डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। तो आज का हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा अपने कमेंट्स में हमें जरूर बताइए, और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे YouTube चैनल आवाज 99 को।